डेल की एलईडी है 22 इंच की E22। इसको प्रॉब्लम ये आ रही है कि ये पावर केबल हमने इसकी प्लग इन की है, तो ये पावर बटन पुश कर रहे हैं तो ये टर्निंग ऑन नहीं हो रही, बिल्कुल डेड कंडीशन है। तो इसको देखते हैं क्या प्रॉब्लम है। इसके सप्लाई वाले एरिया में कोई इशू लग रहा है, तो उसके लिए हमें इसको ओपन करना पड़ेगा। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम दोस्तों, अल्लाह के फजल और उसके करम से आज फिर एक नई इन्फो के साथ मैं आपके सामने हाजिर हूँ। ये डेल की एलईडी है 22 इंच की E22। इसको प्रॉब्लम ये आ रही है कि ये पावर केबल हमने इसकी प्लग इन की है, तो ये पावर बटन पुश कर रहे हैं तो ये टर्निंग ऑन नहीं हो रही, बिल्कुल डेड कंडीशन है। तो इसको देखते हैं क्या प्रॉब्लम है। इसके सप्लाई वाले एरिया में कोई इशू लग रहा है, तो उसके लिए हमें इसको ओपन करना पड़ेगा। बिस्मिल्लाह, इसको ओपन कर लेंगे हम। ये स्क्रू लगे हुए हैं इसके, ठीक है। इसको ये ओपन कर लेंगे हम। बिस्मिल्लाह। ये इसके स्टैंड का स्क्रू है। बिस्मिल्लाह, ये स्टैंड का स्क्रू ओपन हो गए, ठीक है। अभी ये बैक से भी हम स्क्रू के 4 ओपन कर लेंगे। बिस्मिल्लाह, जी स्टैंड इसका उतार लिया हमने। अभी ये इसके लॉक्स हैं इधर से, ठीक है। तो ये लॉक ओपन करके इसका ये बैक कवर ओपन कर लेंगे हम। बिस्मिल्लाह, जी इसका बैक कवर ओपन हो गया। ये आगे इसकी स्ट्रिप ये ओपन कर लेंगे। बिस्मिल्लाह, ये ब्लास्ट हुआ है, ठीक है। रेजिस्टेंस ब्लास्ट हो चुकी है इसकी। पहले भी ये STA लगाया हुआ है, सप्लाई को डिसेबल किया हुआ है, और 5 वोल्ट और 12 वोल्ट जो है ना, ये STA लगा के ना सप्लाई बनाई हुई है। चलें इसको ओपन कर लेंगे। बिस्मिल्लाह जी, ये ओपन की है। तो ये चेक कर रहे हैं, ये इसकी रेजिस्टेंस ब्लास्ट हुई है। साथ में ये सप्लाई बनाई है उसने STA लगा के, तो ये STA भी मुझे लग रहा है कि ख़राब हुआ होगा। तो चलें चेक करते हैं इसकी क्या क्या चीज़ ख़राब है, उसको चेंज करते हैं और इसको इंशाल्लाह तो चालू करते हैं, ओके करते हैं इसको। बिस्मिल्लाह जी, ये लगाया है इसको। 0.47 ओम की रेजिस्टेंस है, ठीक है। ये ब्लास्ट हो गई थी, तो ये STA इसका ठीक है। ये दरअसल ऐसे ही छोड़ दिया जाए तो ये दरअसल गर्म होता है, तो इसको बॉडी के साथ अटैच करते हैं ताकि इसकी हीट जो है ना वो ऑब्जर्व हो। तो अभी इसको एक दफ़ा ऑन करके चेक कर लेते हैं। बिस्मिल्लाह, अभी फ़िलहाल तो ठीक नहीं लग रही है। ये इसकी पावर के प्लग इन करते हैं। बिस्मिल्लाह, अच्छी चेक कर रहे हैं, ये ऑन हो गई है। ठीक है, ये इसका डिस्प्ले भी शो हो गया। अभी इसको प्रॉपर जो है ना फिटिंग करते हैं। प्रॉपर फिटिंग करके तो फिर इसको इंशाल्लाह चेक करते हैं। बिस्मिल्लाह जी, ये मुकम्मल पैक कर दिए। अल्लाह अकबर। अभी इसको पावर केबल प्लग इन करते हैं। बिस्मिल्लाह, पावर केबल इसको प्लग इन की है, ये टर्निंग ऑन हुई है। ये इसका डिस्प्ले भी प्रॉपर शो हो रहा है, ठीक है। तो बिल्कुल ओके है। आज के लिए इतना ही, हमें इजाज़त दें। अल्लाह हाफिज़।